अपने बच्चों की जिद पर घर में कुत्ता लाने वालों के लिए एक जरूरी सूचना। आप उनकी जिद पर पपी ले आते हो, पर जब उनका मन भर जाता है तो फिर आप ही उसे कहीं जंगल में बांध कर आ जाते हो। माँ से दूर होकर वो आपको अपना मान चुका होता है, आपके घर का हर कोना छान चुका होता है। शुरू के हफ्ते में वो खूब रोता है, फिर कुछ दिनों बाद आपके बिस्तर पर कूद कर आकर सोता है। दौड़ लगाकर जमीन नापने वाला आपके प्यार की खातिर 2 BHK में बंद हो जाता है। आपकी गाड़ी की आवाज आते ही दरवाजे पर पहुंच जाता है। सच है, इतना प्यार दुनिया में कोई और नहीं कर सकता जितना कुत्ता करता है। छोड़ आते हो संसान में तुम उसे, क्या ऊपर वाले से इतना सा भी डर नहीं लगता है? कर्ज कर्मों पापों का सब यही चुकाना है। एक